ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 6 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਤਾਂ ਪੋਸਟ ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਦਾ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ 3 ਸਾਲ ਉਹ ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸੀ ਕਰਦਾ 3.5 ਸਾਲ ਉਹ ਵੇਸਟ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕਹੋ ਵੀ ਐਮਬੀਬੀਐਸ ਦੀ ਤਨਖਾਹ ਤੇ ਲੱਗ ਜਾ ਕੌਣ ਲੱਗੂਗਾ ਹਾਂਜੀ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਅ ਪ੍ਰਾਇਰਟੀ ਵਨ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਪ੍ਰਾਇਰਟੀ ਵਿਦ ਸੈਂਟਰਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕਿ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟ ਕੇਡਰ ਜਿਵੇਂ ਉੱਥੇ ਵੱਖਰਾ ਹੈਗਾ ਇੱਥੇ ਵੱਖਰਾ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟਾਂ ਦੀ ਤਨਖਾਹ ਦਿਓ ਜੋ ਵੀ ਉੱਥੇ ਕੇਡਰ ਸਟਰਕਚਰ ਹੈਗੀ ਸੈਕੰਡਲੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਤਲਬ ਉਸ ਥਾਂ ਤੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਚ ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਇੰਪਲਾਈਜ਼ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਉਹ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਅਪੋਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਸ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਪੈਟਰਨ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਚ ਪੰਜਾਬ ਪੈਟਰਨ ਚ ਬੈਟਰਨ ਹੈ ਪਰ ਡਾਕਟਰ ਇੱਕ ਐਸੀ ਕੈਟੇਗਰੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਚਲੋ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੈਟਰ ਨਾ ਸਹੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਪੈਟਰਨ ਨਹੀਂ ਦੇ ਦਿਓ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਫਾਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ 20 ਸਾਲ ਦੀ ਸਰਵਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਡਾਇਨਾਮਿਕ ਐਸ਼ੋਰਡ ਕੈਰੀਅਰ ਪ੍ਰੋਗਰੈਸ਼ਨ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਉਹ 10,000 ਗ੍ਰੇਡ ਪੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ 8600 ਗ੍ਰੇਡ ਪੇ ਹੈ मैं एक अकेला सवाल तौर पर पूछना चाहवांगी पंजाब सरकार ने हुण तक हेल्थ डिपार्टमेंट्स उत्ते जो है काफी पैसा खर्च किया की थोनों किसी तरह का कोई सुधार देखने को मिलता है इन डिपार्टमेंट्स विच हां देखो पंजाब सरकार ते जेड़ा खत्म उन्हें खर्च किया 1269 करोड़ रुपया नेशनल रूरल हेल्थ मिशन दे अंडर पिछले 4-4.5 साल से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया तो आया है जी वो सुधार होने की बजाय डिटीरियोरेशन हो गई जेड़े हेल्थ इंडिकेटर से डाउन चले गए मोटी जी मिसाल दे तौर पे आपां इह कहना कि ਕਿਸੇ ਜ਼ਮਾਨੇ 'ਚ ਜਿਹੜਾ 2005-06 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਅਨਟ੍ਰੇਨਡ ਪਰਸਨ ਤੋਂ ਡਿਲੀਵਰੀ ਸੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹ 3% ਸੀਆਂ ਇਹ ਵੱਧ ਕੇ ਹੁਣ 6 ਟਾਈਮਸ ਹੋ ਗਈਆਂ 18% ਹੋ ਗਈਆਂ मैं माफी चाहूंगी जी मैंने हम समय इजाजत नहीं दे रहा तो सारे स्टूडियो में आई होते बहुत बहुत धन्यवाद इट्स टाइम टू टेक अ शॉर्ट ब्रेक टू स्टे विद अस Welcome back. Sanjha Morcha, the Alliance of People's Party of Punjab with CPI, CPM and Akali Dal Longowal is the new third front of Punjab. Sanjha Morcha will start its poll campaign with Izzat Sambhal Yatra on November 6th and its chief ministerial candidate is going to be none other than PPP founder Manpreet Badal. And the Alliance will field Manpreet's father Gurdas Badal from Lambi constituency which is presently represented by his brother and chief minister Prakash Singh Badal. Not ending it here, Manpreet Badal has said that the alliance partner Surjit Singh Barnala will be holding talks with Bahujan Samaj Party President Mayawati also for a tie-up. To discuss the changing political scenario in Punjab, today we have with us in the studios Gaganjeet Singh Barnala, Senior Leader of Shromani Akali Dal Longowal, Nirmal Singh Tariwal, Punjab State Secretary of CPI, Surinder Singla, Senior Leader of the Congress, Prem Singh Chandumajra of the ruling Shromani Akali Dal, and Bhagwant Mann of the People's Party of Punjab. ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਟੂਡੀਓ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਚਾਹਾਂਗੀ ਪੀਪਲਸ ਪਾਰਟੀ ਆਫ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਸੀਪੀਆਈ ਸੀਪੀਐਮ ਅਤੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਲੌਂਗੋਵਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਅਲਾਈਅੰਸ ਹੋਇਆ ਉਸ ਉਹ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਲਈ ਤੁਹਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਲਈ ਕੀ ਮਾਇਨੇ ਰੱਖਦਾ ਦੇਖੋ ਜੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਿਛਲੇ 7 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਸਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਜਦੋਂ ਦੀ ਬਣੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਏ ਹਾਂ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਏ ਹਾਂ ਕਸਬਿਆਂ 'ਚ ਗਏ ਹਾਂ ਸ਼ਹਿਰਾਂ 'ਚ ਗਏ ਹਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਲੋਕ ਇਹ ਜਿਹੜਾ 5-5 ਸਾਲ ਦਾ ਵਾਰੀਆਂ ਬੰਨੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਸ ਨਿਜ਼ਾਮ ਤੋਂ ਦੁਖੀ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਤੀਜਾ ਰਾਹ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਨਹੀਂ ਕਈ ਕਈ ਵਾਰੀ ਜਿਹੜੇ ਟੇਸਟ ਦੇਖ ਲਏ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਔਰ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਸਰਕਾਰਾਂ ਬਦਲਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਨੈਗੇਟਿਵ ਵੋਟਾਂ ਤੇ ਬਦਲਦੀਆਂ ਨੇ ਸਮਰਥਨ 'ਚ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਵਿਰੋਧ 'ਚ ਵੋਟਾਂ ਪੈਂਦੀਆਂ ਸੋ ਲੋਕੀ ਉਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਹੱਕ 'ਚ ਵੀ ਵੋਟਾਂ ਪਾਈਏ ਸਾਨੂੰ ਕੁਝ ਏਦਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਰਾਹ ਲੱਭ ਜੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗੇ ਕਿ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਇੱਧਰ ਇਹਦੇ ਵਿਰੋਧ 'ਚ ਨਹੀਂ ਪਾ ਰਹੇ ਇਹਦੇ ਹੱਕ 'ਚ ਪਾ ਰਹੇ ਸੋ ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਸਾਡੇ ਅਲਾਈਅੰਸ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਤੇ ਸੀਪੀਆਈ ਸੀਪੀਐਮ ਤੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਲੌਂਗੋਵਾਲ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਹੋਇਆ ਅਕਾਲੀ ਔਰ ਇਹ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਂਝਾ ਮੋਰਚਾ ਹੈ ਇਹ ਸੀਟ ਸ਼ੇਅਰਿੰਗ ਨਹੀਂ ਇਹ ਮਾਈਂਡ ਸ਼ੇਅਰਿੰਗ ਹੈ ਜੀ ਕੋਈ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਇੱਥੋਂ ਆ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਜੀ ਇੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਕਸਰ ਜਿਹੜੇ ਅਲਾਈਅੰਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਹੁੰਦਾ ਸੋ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਮਾਈਂਡ ਮਿਲੇ ਨੇ ਵਿਚਾਰ ਮਿਲੇ ਨੇ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਜਿਹੜਾ ਗਰੀਬੀ ਮਹਿੰਗਾਈ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ ਨਸ਼ੇ ਰਿਸ਼ਵਤਖੋਰੀ ਵਰਗੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਲਾਮਤਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜੂਝ ਰਿਹਾ ਤੇ ਸਾਨੂੰ
लोगों की जी आवाज है और जो फीडबैक है अजकल क्योंकि अजकल का सोशल मीडिया इन्ना कि हर हर गल की फीडबैक ना आई है और बहुत ही पॉजिटिव है लोग कहते जी सू लगता है कि भगवान मान जी तुम कह रहे हो कि जो पंजाब की जनता हैगी है वह एक तीसरा एक रुख लब रही है पहली तो दूजे छड़ गई तुम लगता है कि थोड़ी पार्टी वह चीज लोगों दे सकती है जो वह लभ रहे हैं देखो साड़ी पार्टी का जिहड़ा जिहड़ा आइडियोलॉजी है साड़ी पार्टी का चोन मैनीफेस्टो भी होगा असी उहदे विच भी यह कर रहे हैं कि अज पंजाब की इज्जत दाते लगी हुई है जिहड़ा खेडां च सूबा नंबर वन हुंदा सी जिहड़ा भंगड़े गिद्धियां च जां फसलां पैदा करन च जां हर गल च नंबर वन सूबा हुंदा सी अज कुड़ियां मारन च फस्ट है अज रिश्वतखोरी ते महंगाई पेट्रोल दे रेटां च असी काफ़ी अगे हां काफ़ी सूबे नालों ते अज असी नशियां च पहले नंबर ते हां अज असी शराब बेचण च 8 करोड़ पर डे की शराब विकदी है सूबा साडा पहले नंबर ते है सारे कंट्री च ये जिहड़े नंबर ने ना इन्हां नंबरां च पंजाब जितना नहीं चाहुंदा सी ये नंबर च फस्ट आउण नाल साडा सिर उच्चा नहीं मैं चंदू माजा जी दा तुहाडी इस गल उत्ते रिएक्शन लेना चाहांगी सर मैडम गल यह भी जिथे तक जो हूँ साझा मोर्चा बने यही नहीं अज तक जिस तरह भी कदे कोई इस तरह के मोर्चे बने उन्हों का हशर ही होया भी बनने वेले तो बड़े चा ना बनते हैं पर टुटते भी बड़े तरीक करके ने इस तरह का मैं समझता यदा हशर होएगा वह तो कारण ही आ पहली गल तो पंजाब की राजनीति यदा कोई मतलब किसी तरह का असर नहीं होएगा वह तो बड़ा कारण ही आ भी ना तो इन्होंने बहुत छांट के रखे चंगी गल की भी साझा मोर्चा इन्होंने पूरी बराबर बराबर नाप तोल के सांझ पाई है पूरे क्योंकि जोड़े लोग शामिल होंगे ने जोड़े धड़े शामिल होंगे ने उनकी नीति की आ उन्होंने सोच की आने जो दो शामिल होए लैफ्ट पार्टियां वो टोटली प्राइवेटाइजेशन के लिबरल पॉलिसी जी उल्ट ने और लड़दी रही संघर्ष कर दया रही किसी तरह भी उस गलते पिछे नहीं हट सकनगियाँ तो जिथे तक अकाली दल चो निकल गया है सैक्शन ला लो भावें लौंगवाल अकाली दल भावें पीपल पार्टी लीडर ने यह टोटली दूजी सोच वाले ने खास तौर पर इन्होंने लीडर जो मनप्रीत सिंह बादल वो तो अकाली दल टूटे ही इस गलों भी सबसिडी बंद करो जी प्राइवेटाइजेशन लागू करो जी सो मेरा मतलब पहली गल तां सिद्धांत के बखरेवा ही ना एक टोटली राइटिस्ट एक टोटली लेफ्टिस्ट गड्डी जिहड़ी आ गाहां खिंच नहीं सकणगे अगे लंघा नहीं सकणगे इस गल दूजी गल इह वी जे आपां नाप तोल कर जिहड़े वोटर ने वोटर की गल आ तब्दीली तो वोटर ने देनी है वोटर बंडे होंगे हूं तक वोटर मतलब कुछ हिस्सा ऐसे से जिन्होंने कांग्रेस लीड करती थी एक हिस्सा ऐसा से जिन्हों अकाली दल बीजेपी लीड करता से लोग जुड़े हुए थे अड्ड अड्ड ध्रुवों से जुड़े हुए थे तो जिथे तक हमने साझे मोर्चे के सैक्टर ने इन्होंने मतलब पूरा नाप तोल के भी उन्ना ही हिस्सा अकाली दल वालों भी जो आप कहीए उन्ना ही कढ़िया तो कांग्रेस वालों भी नहीं कटिया क्योंकि जो लैफ्ट पार्टियां ने हूं तक कांग्रेस ही अलायंस करके चुनाव श्रोमी अकाली दल श्रोमी अकाली दल लौंगोवाल निकलिया पीपीपी निकलिया मगर इन्होंने अलायंस के जिन्ना मतलब निकले लोग ने दो धड़े उन्ने ही कांग्रेस तुरे दो धड़े ने सो इसलिए मैं समझता भी अपना चा तो पूरा कर लेंगे पर ये जी पंजाब की राजनीति कोई तब्दीली नहीं आ सकेगी उसकी बड़ी गल है ना भगवंत मान जी ने गलत जीतिया पर असली मैंने भी चो इज्जत बचाओ गल इज्जत तो ही बचेगी सूबे की जे सूबा आर्थिक तौर पर पैर सिर होएगा आर्थिक तौर पर तरक्की होएगी सूबे की जे लोगों इतों के सहूलत मिलनगियाँ तो सहूलत मिलने जी अज कला पंजाब नहीं हिंदुस्तान की राजनीति दे एक ट्रेंड सैट हो गया लोग चाहते ने कंटीन्यूटी ऑफ द पुलिस लोग चाहते ने मतलब स्टेबल गवर्नमेंट्स लोग मतलब जिहड़ियां इधर उधर दियां गल्लां करन वाले ना उन्हूं कोई बहुता हुण लाइक नहीं करदे इसलिए मैं समझदा जो माहौल पंजाब दे विच अज बणिया होया उहदे विच किसे तरह की भी ये तब्दीली लियाउण दे विच जिहड़ा सांझा मोर्चा कोई असर नहीं पा सकेगा मैं गगनजीत जी को जाना चाहवांगी पीपीपी दे नाल टाई अप क्यों अनफॉर्चुनेटली जिवें भगवंत जी दस रहे ने चंदू माजरा साहब दस रहे ने इट इज़ अ हार्ड फैक्ट दैट विद एवरी डे पंजाब इज गोइंग बैक नवा दिन चढ़ता है पंजाब पिछे नू जा रहा है अपने वड्डे सूबों की तो गल करनी हुण औखी लगती है कर्नाटका अर्गे महाराष्ट्र तमिलनाडु यू नो दे आर वे अहेड ऑफ पंजाब नो आ जिहड़े छोटे सूबे ने अपने नाल हरियाणा बहुत पिछे हुंदा सी हिमाचल हाँ जी विद एवरी डे दे आर गोइंग अहेड
पंजाब नूं पंजाबियां नूं मनप्रीत इक आस दिंदी है नॉट पीपीपी बट मनप्रीत स्पेसिफिकली बरनाला साहब वर्गे सियाने सुलझे हुए अज उन्हां दी उम्र 87 सालां दी है गुरु की कृपा नाल उन्होंने बड़ा लंबा समा सेवा की है ऐसे लीडर का मनप्रीत दे हाथ सिर ते हाथ ये आने वाला वेला दसूगा चंदू माजरा साहब नूं श्रोमणी अकाली दल नूं कांग्रेस नूं जिवें दूजे सूबे च जिवें उड़ीसा च नवीन पटनायक जी मूहरे आए बिहार च नतीश जी मूहरे आए इट इज हाई टाइम पंजाबियों नूं बैठ के सोचण दा वेला है जी भी पंजाब बारे करना की है देयर इज नो पोलिटिकल विल व्हाटएवर राइट मैं सुरेंद्र जी को लावांगी लैफ्ट जरा तरह हैगा वो हुण तक कांग्रेस दे नाल सीगा ते हुण उन्हां दा जरा पीपीपी दे नाल जरा गठबंधन है उस दा कांग्रेस नूं किस तरीके दा नुकसान अगे जाके झेलना पै सकदा है पहले तो ये कहांगा मैं कि मैं यंग बॉय मान नाल एग्री करदा है हां जी कि पंजाब सारों पासे टुट गया है बैंकरप्ट हो गया है जी सरकार भी बैंकरप्ट है और वो सही कह रहा है गया मनप्रीत पर मेनू तो अफसोस है भी कद आया इस जाग कद आई है उस वेले था जिस दिन उन्हें ज्वाइन की कैबिनेट उस दिन का कहता उस दिन जरा खबर लुआंदा था फिर क्या कहना उथे रहा मेनू तो अफसोस इसका है कि जेड़ा हुण कहना नवी पार्टी बना के चलिया बनावे जी सदके चंगा है कहना तो टौड़ा पैदा हो गया कैप्टन अमरिंदर की खुशकिस्मत हैगी इन्हों का टौड़ा आ गया टौड़ा साहब का तो खैर पंजाब में जिन्ना के टौड़ा पड़ा हुआ उन्हें थोड़े घर भी जमे किताब रेडी मैं तो कहता हूँ बराबर की बात का सुन ला हाँ जी हाँ जी लेट मी से यस प्लीज प्लीज डोंट इंटरप्ट खराब करेगा सानू तो बहुत चिंता है पंजाब चार साल उ बैठा कुर्सी ते जिहड़ी बैंकरप्सी आई है इसने कंट्रीब्यूट की उस च मैं नहीं जाता बट हुण एक गल है लोग सुनन लगा है कि सरकार माड़ी माड़ी है सरकार पॉलिटिकली बैंकरप्ट डिवीजन आ गई है बैंकरप्टसी टोटल है जी एंड सरकार दे फाइनेंसेस माड़े ने इकोनॉमी टुटी हुई है सोशल रिलेशनशिप सारे खराब हुए हैं ये हुण कहन ते लग्या हुण तां लोकी बे कहंदे वी पार्ट एंड पार्सल है इहनूं पता है हां जी शुक्र है कि मनप्रीत ने यह दस्या इन्हां दा अकाली दल दी सरकार दा चेहरा मेरा इन्हां दे बस दा रोग ही नहीं है जदों भी यह सरकार चाहे ने अकाली दल लोगों ने समझ लो ਬਈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਭਜਾਇਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਲੋਕੀ ਭਜਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਬੈਠੇ ਇਹ ਜੇ ਕਿਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਆ ਜਾਂਦਾ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਬਾਦਲ ਦੋ ਕੁ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਸ਼ਾਇਦ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਭੱਜ ਜਾਂਦੇ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਉੱਠ ਗਏ ਹਾਂਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਭੱਜ ਜਾਂਦੇ ਮੈਨੂੰ ਸੁਣ ਲਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਦਾ ਥੋੜਾ ਉੱਧਰ ਉੱਧਰ ਬਾਦਲਾਂ ਕਰਨਾ ਅਸਰ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸਰ ਪਏਗਾ ਪਰ ਤੁਹਾਡੇ ਸੀਪੀਆਈ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਸੀ ਸੀਪੀਆਈ सीपीआई साडे नाल भी रही है कोई लास्ट इलेक्शन असि सीपीआई नाल नहीं लड़े जी और ना ही ये तो हुण ढाई टोटरू रह गए हैं इन्हों कौन पुछदा बोली जान नवी भर्ती एक दस दिन इन्हों का बुरा हाल उत्थे हो गया बंगाल च केरला च जिस करके ये डिकटेटा करते सी हुण इन्हों वो भी खत्म हो गया वह मुड़के नहीं आना इस करके इन्हों का बहुत कोई है नहीं बाकी उन्होंने वास्ते कहनू कहाने मैनू बुजुर्ग आए हैं उत्थे काफ़ी देर तो बाद ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੈਜੈਂਸ ਅਸੈਂਬਲੀ ਚ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਹੈ ਅਸੈਂਬਲੀ ਚ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਬੋਲਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਇੱਕੋ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਕਿ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਨੇ ਝੰਡਾ ਚੁੱਕ ਕੇ ਦੱਸ ਗਿਆ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਬਰਬਾਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਮੁੰਡਾ ਕਿ ਬਈ ਨਸ਼ਾ ਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਫਲਾਣਾ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਖਰਾਬੀਆਂ ਹੈ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ